मेरे मौसी के घर में एक नया फ्रिज आया है। आज मैं इसको मेरे मौसी के नए घर में एक नया फ्रिज आया है, तो मैं आपको दिखा रहा हूँ। और मैं आपको नए घर का टूर भी दूंगा। हाँ, देखो आपका ये रहा फ्रिज, वो डबल डोर वगैरह से। इसको मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। देखो ये है फ्रीजर। अब इसके अंदर कुछ नहीं रखे, इसको कल रखेंगे, कंपनी ने बोला है। ग्लास के साथ इसको बंद कर देते हैं। अब ये खुलता नहीं है। तो ये है एक कवर, ये दोनों एक कवर है। इसमें कुछ फूड बॉक्स है, ये स्लाइडिंग शेल्फ है, और ये दोनों ऐसे कुछ सब्जी रखने का है। और ये वेज बॉक्स है, इसमें कुछ भी सब्जी रख सकते हैं और इसमें फ्रूट रख सकते हैं। ये देखो यहाँ पर ये भी है। तो गाइस आपने देख लिया होगा फ्रिज। अब मैं आपको नए घर का टूर देता हूँ। तो फ्रिज तो देख लिया, अब इस रूम का टूर देखो। तो यहाँ पर है मशीन, टेलर मशीन। यहाँ पर कुछ चेयर्स हैं, यहाँ पर एक टोकरी है, उधर भी एक टोकरी। ये कुछ चेयर्स है, ये क्या है बताइए। और ये पर्दे हैं लगाएंगे, ये चेयर है। और ये देखिए एडोस गाइस। और ये है बाथरूम। हाँ, ये देखो ये टॉयलेट है। इसको अभी मैं खोलूंगा नहीं, इसको हम बाद में खोलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। चलो मैं आपको अब बेड दिखाता हूँ। ये रहा गाइस बेड, देखो इतना बड़ा सा। ये देखो ये है विंडो ये है। चलो गाइस अगला टूर बाद में देखेंगे, अभी टूर बाद में करेंगे हमें। अभी के लिए मिलते हैं तब तक के लिए बाय बाय।